हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम एक कोच सिरप के बारे में चर्चा करेंगे जो कि बेहतरीन कोच सिरप में से एक माना जाता है और वो कोच सिरप है एस्कोरिल प्लस एक्सपेक्टोरेंट सिरप है। ये खास तौर पर खांसी और जुकाम के लिए बनाया गया है। इसे आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लीजिए ताकि आपको अच्छा परिणाम मिले। कोई भी मेडिसिन बिना डॉक्टर की सलाह के मत लीजिए। तो चलिए इसे विस्तार से जानने की कोशिश करेंगे। ये जो एस्कोरिल प्लस एक्सपेक्टोरेंट सिरप है, 4 दवाओं का एक मिश्रण है। ब्रोमेक्साइन, गुफेंसिन, एक्सपेक्टोरेंट और मेंथल। टर्बोटलाइन पहला है, ब्रोमेक्साइन दूसरा गुफेनेसिन, तीसरा है मेंथल और चौथा टर्बोटलाइन। ये 4 दवाओं के मिश्रण से ये सिरप बनाया गया है। ब्रोमेक्साइन एक म्यूकोलाइटिक है जो बलगम को, जो आपके कफ को पतला और ढीला करता है, जिससे खांसी को बाहर निकलना आसान हो जाता है। गुफेंसिन एक एक्सपेक्टोरेंट है जो वायुमार्ग स्राव की चिपचिपाहट को कम करके काम करता है और वायुमार्ग से उन्हें हटाने में मदद करता है। मेंथल एक कार्बनिक यौगिक है जो ठंडक की अनुभूति पैदा करता है और गले की मामूली जलन से राहत देता है। टर्बोटलाइन एक ब्रोंकोडायलेटर है जो वायुमार्ग में मांसपेशियों को आराम देता है और वायुमार्ग को चौड़ा करता है, साथ में वह सांस लेना आसान बनाता है। और तो और इस दवा को इस्तेमाल करने से खांसी के दौरान जो छाती में दर्द होता है उससे भी कुछ राहत मिलता है। फेफड़ों का आराम मिलता है। कफ भी बाहर निकलने में मदद करता है। गले में जो दर्द है, जो खरोश रहता है, उसको भी कम करता है और आराम देता है। इसे यूज़ करने से पहले इसे मापने वाले कप से नापें और खाने के बाद इसे सेवन कीजिए। दिन में आप 2 बार ले सकते हैं। एक बड़ा चम्मच में 2 चम्मच लगभग 10 ml। इस्तेमाल करने से पहले आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिए। एस्कोरिल प्लस सिरप के साइड इफ़ेक्ट भी दिखाई देता है। ज़्यादा सेवन करने से इसका कुछ साइड इफ़ेक्ट भी है जो बता दूं। मतली, खट्टी कार, सूजन, उल्टी, दस्त, पेट दर्द, चक्कर आना, सिर दर्द, पसीना आना, ये सब कुछ किसी किसी में साइड इफ़ेक्ट दिखाई देता है, लेकिन ये सामान्य तौर पर दिखाई देता है जो कि अपने आप ही ठीक हो जाता है। यदि इसमें सुधार नहीं आता है तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर परामर्श लीजिए। ये दवा एकदम सुरक्षित और प्रभावी है। ये आमतौर पर कुछ ही मिनटों में काम करना शुरू कर देता है और प्रभाव कई घंटों तक रहता है। ये सिरप आंखों से पानी आना, छींकने, नाक बहने या गले में जलन जैसे एलर्जी के लक्षणों से भी छुटकारा दिलाएगा और आपकी खांसी के दौरान जो दिक्कत है उसे कम करने में आपकी बहुत मदद करेगा। तो फ्रेंड्स, बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हमारा आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। धन्यवाद फ्रेंड्स।